हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल पांडू इधर। देखिए आज खाने पर ये देखिए, ये पास्ता है, मैंने होममेड घर पे बनाया है। ये वेज बिरयानी है, देख सकते हैं। इसमें टमाटो है, ऑनियन है, ग्रीन चिली है, पीस है, और ये घर में बना हुआ रोटी पराठा दो लिए हैं, और ये आलू भजिया है, और ये सैलड है। मेरे सैलड में ऑनियन है। खाना स्टार्ट करते हैं। लेट्स स्टार्ट माय वीडियो चले तो लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर इन माय चैनल। आज घर पर कोई नहीं था, हमारे घर मेरी दादी थी, तो मैंने सारा खाना घर पे मैं खुद बनाया हूँ। बिग बाइट। कुछ अनोखा करते हैं, देखिए। इसमें थोड़ा भजिया लेते हैं, और ये यहाँ पे और ये ऑनियन का पीस लेते हैं। बिग बाइट के रूप में इसको थोड़ा तोड़ लेते हैं, तो ये पक जाएगा। ठीक है। ग्रीन चिली लेना मैं भूल गया। इसमें मैंने सोया सॉस नहीं डाला, सिर्फ टमाटो और ग्रीन चिली और घर का लहसुन अदरक का पेस्ट बना हुआ, और ऑनियन टमाटो। आप लोग बोलोगे तो मैं रेसिपी डाल दूंगा लिंक में। आज कल ये बहुत ही टेस्टी है लाजवाब। देखिए वेज बिरयानी, इसमें पुलाव रही,
घर में फ्राइड राइस है। देखिए पहले तो सूखी तरह से खाते हैं। अगली बार मैं फिश करी का रेसिपी लाऊंगा। उससे मेकिंग एंड उसकी बनाते हुए भी मम्मी बनाएगी। इसमें डालूंगा वीडियो, थोड़ी सी इस वीडियो लंबी हो जाएगी। बहुत ही हैवी हो चुका है आज। सबसे मुझे आज का खाना अच्छा लगा पुलाव, वेज पुलाव और एक पास्ता भी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक